कौन से टेंट से ले आए आप? ट्रिपल है। और कितने? 5 लाख में? 5 लाख मिल गया है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मिर्ज़ा अली बेग है और आप देख रहे हैं प्रोफेसर भाईजान। एक बार फिर सोराब गोट मंडी और ट्रिपल ए कैटल फार्म में अभी हम जा रहे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर देखेंगे कि ट्रिपल ए कैटल फार्म में कितने जानवर मौजूद हैं। इससे पहले हमने आपको ट्रिपल ए कैटल फार्म का जो जानवर है वो दिखाया था, जो बिककर अपनी आखिरी मंजिल पर आ चुका है। और अब हम मौजूद हैं ट्रिपल ए कैटल फार्म में, और यहाँ पर देखेंगे जो जानवर नहीं बिके उनको देखेंगे ट्रिपल ए कैटल फार्म में। इससे पहले जो हमने आपको जानवर दिखाया था, जो जानवर ट्रिपल ए कैटल फार्म से बिककर जो है आ चुका था, और उसकी कीमत 5 लाख रुपए जैसे कि हमने आपको बताई थी और दिखाया था वो जानवर। और अब हम ट्रिपल ए कैटल फार्म में मौजूद हैं, और यहाँ पर जो है मुख्तलिफ जानवर यहाँ पर मौजूद हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पर ओपन है ट्रिपल ए कैटल फार्म। ट्रिपल ए कैटल फार्म में अभी जो है आप मज़ीद ये जानवर भी देख रहे हैं, और ये देखें इनको जो है खोल कर एक जगह से दूसरी जगह पर लाया जा रहा है। ये देखिए बांधा जा रहा है इसे। ये कौन सी नस्ल है यार? क्रॉस। किस चीज़ का क्रॉस? जी कौन सा क्रॉस है? अमलक क्रॉस है ये। हाँ। कितने दांत है इसके? दांतों में पूरा। दांत में पूरा है? हाँ। पूरे का मतलब क्या होता है? पूरा दांतों में पूरा। पूरे से मतलब 6 दांत होता है, 4 दांत होता है? 6 6 दांत है। कितने मांग रहे हैं? सेठ बताएगा। सेठ बताएगा। अच्छा, कीमतें सेठ को मालूम है। ये आप देख सकते हैं पूरे दांत का जानवर है। ये भी पूरे दांत का है, ये ब्राउन वाला। हाँ, ये वाला जो है ये भी पूरे दांत का है। हाँ, ये 6 दांत के जानवर हैं। जो बड़े ज़्यादातर जानवर होते हैं वो पूरे 6 दांत के होते हैं। ट्रिपल ए कैटल फार्म में मज़ीद आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये आप और फैमिलीज़ भी यहाँ पर आ रही हैं। ख़रीदार अभी कम हैं क्योंकि बारिशें हुई हैं। बारिशों के बाद जो है काफ़ी हद तक जो है ख़रीदारी रुक जाती है, क्योंकि रास्ते जो है काफ़ी हद तक मुश्किल हो जाते हैं। मगर इस वक्त जो है रास्ते बहाल हो चुके हैं, और लोगों का जो अब आमद का जो सिलसिला है वो दोबारा बहाल होगा, और यहाँ पर ख़रीदारी शुरू होगी। ये आप देख सकते हैं जानवर। मज़ीद ये मुख्तलिफ यहाँ पर आप जानवर देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं। मज़ीद आगे बढ़ते हैं और मज़ीद जानवर यहाँ पर देखते हैं। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी बड़े बड़े भारी भारी जानवर यहाँ पर आपको देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए खूबसूरत तरीन जानवर, भारी भरकम जानवर यहाँ पर मौजूद हैं। मज़ीद आगे हम बढ़ते हैं और मज़ीद जानवर यहाँ पर ट्रिपल ए कैटल फार्म के हम देखते हैं। ये देखिए ये ब्राउन रंग के जानवर आप देख सकते हैं। ये देखिए मज़ीद एक और ब्राउन रंग का जानवर। आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी हद तक जो है गाय, बछड़े, बैल मौजूद हैं। ट्रिपल ए कैटल फार्म में इस वक्त हम मौजूद हैं और आपको दिखा रहे हैं ट्रिपल ए कैटल फार्म।